देखी है ये कबूलनामा है लखबीर सिंह का जो कि अज ही निहंग सिंघा वालों जिहड़ी है वायरल की गई है जिस दे विच साफ तौर पर लखबीर सिंह कहिंदा होया नज़र आ रहा है कि उसनू ते उसदे साथी नू 30,000 रुपए दे के बेअदबी करन दे लई बॉर्डर उत्ते भेजिया है जिस तों बाद खदशे जिहड़े ने जताए जा रहे ने कि आखिरकार इन्हां साजिशां दे पिछे ਕਿਹੜਾ ਚਿਹਰਾ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਾਫੀ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਈਆਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਦ ਤੱਕ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਨ ਦੇ ਸਬੂਤ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਲਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਤਦ ਤੱਕ ਉਸਨੂੰ ਦੋਸ਼ੀ ਨਾ ਮੰਨਿਆ ਜਾਵੇ ਸੋ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ 'ਤੇ ਲਖਬੀਰ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਇਆ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ 30,000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਅੱਜ ਹੀ ਵਾਇਰਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਸੁਣੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਇਆ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੱਲੋਂ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸਾਥੀ ਹੈ ਜਿਸਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ 30,000 ਰੁਪਏ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ ਉਸ ਸਾਥੀ ਦਾ ਨੰਬਰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਲਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸੋ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਤੋਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਦੋ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਲਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਜੋ ਕਿ ਮਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਬੂਲਨਾਮਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਬੂਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸਨੂੰ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਤਸਵੀਰ ਉਹ ਹੈ ਜਦੋਂ ਉਸਨੂੰ ਉਸਦੀ ਕੁੱਟਮਾਰ ਕਰਕੇ ਉਸਦੇ ਹੱਥ ਪਰ ਕੱਟ ਕੇ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਏਕਤਾ ਮੋਰਚਾ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੰਚ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੈਰੀਗੇਡ 'ਤੇ ਟੰਗਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਦੋ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜਾ ਲਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਭੈਣ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕਿ 50 ਰੁਪਏ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਜੋ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਤੋਂ ਕਦੀ ਬਾਹਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਕਿਵੇਂ ਪਹੁੰਚਿਆ ਅਜਿਹੇ ਕਈ ਸਵਾਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਸੇ ਲਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਜਿਸ ਦੀ ਕੁੱਟਮਾਰ ਕਰਕੇ ਹੱਥ ਪੈਰ ਵੱਢ ਕੇ ਉਸਨੂੰ ਟੰਗ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੌਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਵੱਲੋਂ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਔਰ 4 ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੀਆਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀਆਂ ਵੀ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਇਹ ਦੋ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਕੁਛ ਦਿਨਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਇਹ ਵੱਡੀ ਵਾਰਦਾਤ ਵਾਪਰੀ ਸੀ ਔਰ ਇਸ ਵਾਰਦਾਤ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹੀ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਆਖਿਰਕਾਰ ਕੌਣ ਹੈ ਜੋ ਵੱਡੀ ਸਾਜਿਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਘੜਨਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿਹੜੇ ਚਿਹਰੇ ਨੇ ਕਈ ਐਸੇ ਜਿਹੇ ਸਵਾਲ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਸੂਤਰਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਤੋਂ ਖਬਰ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹਜੇ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਸ ਸ਼ਖਸ ਵੱਲੋਂ ਉਸ ਸ਼ਖਸ ਜਿਹੜਾ ਵਿਅਕਤੀ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਭੇਜਿਆ ਸੀ ਸੋ ਕਈ ਐਸੇ ਸਵਾਲ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਕਿ ਆਖਿਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਸਾਜਿਸ਼ ਇਹ ਕੌਣ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਲਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਤੇ ਉਸਦੇ ਸਾਥੀ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਵਾਲ ਅੱਜ ਵੀ ਇਹ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਅੱਜ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਕਬੂਲਨਾਮਾ ਜਿਹੜਾ ਲਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਫ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਬੂਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਸੁਣਾਵਾਂਗੇ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਸਨੂੰ ਟੰਗਿਆ ਗਿਆ ਪੁੱਠਾ ਉਸ ਦੌਰਾਨ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਲਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਵਾਂਗੇ ਨੰਬਰ ਐਡ ਕਰੇ
पूरी कर दो महाराज ग्रंथ साहब जी, दो मिनट थले तार जिस तरह वीडियो वायरल हुई है, उस वीडियो के वायरल होने तो बाद सियासी शख्सियतों के धार्मिक जथेबंदियों वालों कई तरह के जड़े ने प्रतिक्रिया जड़िया ने वह सामने आ रही ने। जेकर आप सियासत की गल करिए तो सियासत भी जी है वह हम इस मुद्दे को लैके भखनी शुरू हो गई है। कई तरह दड़े ने प्रतिक्रियावान सामने आ रही ने। उत्थे ही कांग्रेस से अकाली दल की प्रतिक्रिया भी जी है इस पूरे मामले में लैके सामने आई है। कि कुछ बोले ने इस वायरल वीडियो के उ किस हद तक लोग इस घनौनी घटिया किस्म घटनावां जन्म दिंदे ने और श्री गुरु ग्रंथ साहिब की बेदबी का कोई बर्दाश्त नहीं हो सकती किसी तरह भी और जिस तरह की कारनामा किया पिछे इन्हें करवाया क्यों करवाया ये गल् सारिया सामने आनी चाहिए अदरवाइज तो नहीं हालात खराब। जी 30,000 रुपये भी लेते ने उसने बेदबी देखो इस तरह पैसे लेके जा पिछे किसी ने शह दे के जे इस किस्म की घटिया हरकत करवाई आ कदे भी बर्दाश्त नहीं हो सकती और सच जो है पिछे हथ हेटा जोड़ा है वो बिल्कुल स्पष्ट होना चाहिए। यदि जांच होनी चाहिए भारत सरकार को ये जांच तौर पर स्थिति स्पष्ट करनी पड़ेगी। काफ़ी थ्यूरीज आ काफ़ी चीज़ा सामने आ रही लेकिन मैं फिर उही गल करूँगा भी जो चीज़ आ इस चीज़ ने इस इंसीडेंट ने लखीमपुर वाले इंसीडेंट तो बिल्कुल ध्यान लिया के एक होर ही नवा एंगल पहलू शुरू कर दिता और उस तरीके अगर तुम वेख्या जाए भी एक बंदे नूं इस तरीके नाल मार देना और बेशक उन्हें कबूलिया जुर्म कर लिया वा लेकिन बहुत लोगों के विच मन आऊगा भी अगर इन्होंने करता कोई होर भी कर दूगा और एक मैसेज जिहड़ा वा राजनीति दे विच जिहड़ा एक एक आप कोशिश करी दी आ भी एक जिहड़ी चीज़ नूं आपां एक मर्यादा एक कानून उस चीज़ नूं रख सकीए उस चीज़ की मर्यादा कई बार टप जाते कई बार टप्पियां भी जांदियां वा लेकिन इनू नौजवान कैवें वेखदे आ इनू जस्टिफाइड कहिंदे आ कि नहीं कहिंदे ये वड्डे सवाल आ जिहड़े इस चीज़ ने खड़े किए। कुछ तो ये गड़बड़ है ये तुसीं नहीं कह सकते भी एकदम ऐ इंसीडेंट है होना और उहदे नाल तुसीं थ्योरीज़ वेखो किन्नियां आणियां सो कोई गलत है एक बार जांच हो जूगी फिर उहदे बारे दसांगे। सो तुहानूं दस दिंदे हां कि इस पूरे मामले की जांच लई हुण एक सिट जिहड़ी है वह गठित कर दिती गई है। सुखजिंदर सिंह रंधावा जो कि पंजाब के डिप्टी सीएम है उन्हां वल्लों जिहड़ी है जांच लई सिट बना दिती गई है जिस दे विच फिरोजपुर रेंज के DIG दे नाल तरन तारण के SSP जिहड़े ने उस सिट के मैंबर होणगे और इस तो पहला जिहड़ी सी सुखजिंदर सिंह रंधावा वल्लों यह गल कही गई सी कि इस पूरे मामला जिहड़ा है यह वड्डी साजिश है इस पूरे मामले के पिछे इस मामले पिछे कौन ने पूरा एक जांच का विषय है और जांच जी जरूर करवाई जाएगी। सो इस पूरे मामले के अज ही ऑर्डर की एक कॉपी जी है सुखजिंदर सिंह रंधावा वालों जारी कर दी गई है जिस दे विच सिट पूरी इस मामले की जांच करेगी। लखबीर कतल मामले के विच कि इस पूरे मामले के हाथ कि रहा है किसने लखबीर सिंह उत्थे भेजा सीगा कि कुछ उन्हों की मंशा सी उन्होंने जिन्होंने उन्होंने भेजा इस पूरे मामले उत्ते जांच जी हुण सिट वालों की जाएगी। सो एक बार फिर तुहानू असी ध्यान पावांगे उस घटना जो कि बीते दिन हुई सी लखबीर सिंह जिस तू फड़िया निहंग सिंह वालों बेअदबी के इल्जाम उससे लगे से कि उसने श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की बेअदबी की है और उसकी कुटमार होंगी है
उसनों घड़ीसिया जाता है। उस तो बाद कबूलनाम जरा कबूलनामा भी उसका सामने आता है और उस तो बाद उस ठीक किसान मोर्चे का जरा मंच है उसके बिल्कुल ठीक सामने बैरीकेड दे उस टंग भी दिता जाता है, हाथ पैर वढ़ के टंग दिता जाता है और उस तो बाद जख्मां दी ताप नाल चलता होया लखबीर सिंह जिहड़े उसका मौत हो जाती है और उस तो बाद एक तो बाद एक निहंग सिंघां वल्लों जिहड़ी है अपनी गिरफ्तारियां दित्तिया जांदियां ने और हुण जिहड़ा है रिमांड जिहड़े ने उन्हां निहंग सिंघां दा रिमांड भी जिहड़ा है मिल चुका है और जांच जिहड़ी है कीती जा रही है। फिलहाल इस वेले जिहड़ी वड्डी खबर रही है कि निहंग सिंघां वल्लों जिहड़ी लखबीर सिंह कतलकांड होया सी उस तो बाद सिट वल्लों जिहड़ी है हुण जांच कीती जाएगी, पूरी जांच होवेगी कि आखिरकार पंजाब ते पूरे देश दे विच किन्हां वल्लों जिहड़ियां साजिशां कीतियां जा रहियां ने, की मंशा है, क्योंकि त्यौहारां दा सीजन है और इस दौरान जिस तरह दे नाल गुआंढी मुल्क तो ड्रोन राहीं असला जिहड़ा है वह आ रहा है, उत्थे ही सिंघू बॉर्डर उत्ते जो कांड होया है, सो ये तमाम जिहड़े मामले ने ये काफ़ी कुछ जिहड़े ने चिंता दा विशा है सरकारां दे लई, चाहे वह पंजाब दी सरकार होवे या केंद्र दी सरकार होवे, क्योंकि कोई भी अनसुखावी घटना ना वापरे इस दे लई लगातार सरकारां काम कर रही ने और सरकारां नूं काम करना भी चाहिए है क्योंकि जिहड़ी मनुखी जान है बेहद कीमती है और जेकर असीं गल करिए लखबीर दी तो लखबीर दे मामले दे विच भी जिहड़ी है हुण सिट बना दित्ती गई है, हले इसका कोई भी अंदाज़ा जिहड़ा है वह नहीं मतलब कि लगाया जा सकता या कह सकते हैं कि यह जिहड़ी जांच है कद तक पूरी होवेगी, इस बारे कोई भी जिहड़ी है गलबात जिहड़ी हले सामने नहीं आई है, पर एक गल जरूर है कि सिट बना दिती गई है जो कि जांच करेगी, पूरी जांच होवेगी और इस दे पिछे किसका हाथ है, कौन इस दे पिछे शामिल ने, किन्हां किहड़े चेहरे ने जो कि पंजाब की शांति नूं भंग करना चाहते ने, देश की शांति नूं भंग करना चाहते ने, तमाम जिहड़े ने सवाल हुण खड़े भी हो रहे ने और उन्हां सवालां दा हल जिहड़ा है उह सरकारां वल्लों कीता भी जा रहा है। इह सी साडी खास रिपोर्ट, तुहानू साडी खास रिपोर्ट किवें दी लगी अपने कमेंट जरूर देना क्योंकि तुहाडी राय साडे लई बेहद जरूरी है। तद तक दो इजाजत, धन्यवाद।